दोस्तों इंडिया में एक निंजा बाइक की प्राइस अप्रॉक्स 3 लाख रुपए से 80 लाख रुपए तक होती है। एंड निंजा S2R की टॉप स्पीड 400 किलोमीटर पर आवर है, जो कि एक बुगाटी कार जितनी स्पीड है। एंड अगर आप इस बाइक को 400 किलोमीटर पर आवर की स्पीड से भगाते हो तो आप पूरे अर्थ का एक चक्कर मात्र 16 घंटे के अंदर कंप्लीट कर सकते हो। निंजा S2R का इंजन किसी जेट प्लेन के इंजन से कम नहीं है। S2R का इंजन 650 किलोमीटर पर आवर तक की स्पीड जनरेट कर सकता है, जो की एक नॉर्मल जेट प्लेन की स्पीड है। बट इस बाइक को आप गलियों में नहीं चला सकते, बिकॉज ये बाइक स्ट्रीट इलीगल है। वैसे आपकी फेवरेट बाइक कौन सी है, कमेंट करके जरूर बताना।